हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल सिविल भाई। आज मैं 4 लेन पे आया हूँ, यानी 2 लेन आने का 2 लेन जाने का जो रास्ता होता है उस पे आया हूँ। तो बीच में देखते होंगे आप कि हमारा डिवाइडर प्रोवाइड किया जाता है और उसमें पेड़ लगाया जाता है। तो पेड़ लगाने का हमारा रीजन क्या होता है? तो पहला तो होता है कि जो गाड़ियों से जो खराब गैसेस निकलती है, यानी CO2 जो निकलता है उसको एब्जॉर्ब करता है। और नाइट में ये क्या करता है, एक तरफ से लाइट जो आती है उसको भी रिफ्लेक्शन को रोकती है और व्हीकल को प्रॉपर मूव होने के लिए आगे का रास्ता दिखाती है। थैंक यू।